भाई आज तुम लोग बताता हूँ 10 ऐसे ट्रैक्टर जो 10 लाख के अंदर आते हैं और बहुत ज़्यादा प्यारे ट्रैक्टर हैं, मतलब किसान को उन लोगों ने कभी नाराज़ नहीं किया। चलो शुरू करते हैं। नंबर 10 पे आता है भाई आइसर का 485। नंबर 9 पे आता है भाई हॉलैंड का 3630। नंबर 8 पे आता है भाई कुबोटा का 5501। नंबर 7 पे आता है भाई महिंद्रा अर्जुन। नंबर 6 पे आता है भाई फार्म ट्रैक 60। नंबर 5 पे आता है भाई महिंद्रा का 585 DI XP प्लस। नंबर 4 पे आता है भाई जॉन डियर का 5050D। नंबर 3 पे आता है भाई महिंद्रा यूबो 585 DI टेक प्लस, भाई 4 व्हील मिल जाएगा इसलिए। नंबर 2 पे आता है भाई स्वराज का 744। नंबर 1 पे आता है भाई महिंद्रा अर्जुन नोवो 605 मिल जाएगा तुम लोगों को 2 व्हील।